सरोवर का बैक वाटर का पानी जैसे जैसे गांव में घुसता जा रहा है, वैसे वैसे कई परिवार खाली कर रहे हैं, तो कई परिवार आज भी मुआवजे के आस में बैठे हैं। मगर कुदरत का कहर गांव वालों को डरा रहा है। 3 दिनों से मनावर विधानसभा के ग्राम एकलवारा में रोज हो रहे हैं धमाके, जिससे लोग घर से बाहर निकल जाते हैं। लोगों के दिलो दिमाग में दहशत का माहौल है। ग्रामीणों को लग रहा है कि सरदार सरोवर के पानी गांव में आने की वजह से भूकंप जैसी स्थिति बनती जा रही है, तो वहीं जमीन खोखली भी हो रही है। कई जगह दरारें पड़ रही है। इस संबंध में नर्मदा बचाओ आंदोलन की नेत्री मेघा पाटकर भी ग्रामीणों के पास पहुंची और मनावर एसडीएम से पूछा, तो उनका कहना है कि गांव वालों द्वारा मुझे सूचना मिली, गांव में 3 दिन से धमाके की आवाज आ रही है, मगर अधिकारी यह बताने से इनकार कर रहे हैं कि सरदार सरोवर का पानी घुसने की वजह से इस तरह की आवाजें हो रही है। मगर इससे पहले तो कभी इस क्षेत्र में इस तरह की आवाजें नहीं हुई थी। मनावर से अशोक पाटीदार की रिपोर्ट। तीन रोज से लगातार धमाके हो रहे हैं और रात को हम सो नहीं पा रहे हैं और परिवार वाले पूरे जग रहे हैं। जैसे धमाके होते हुए कि सब महिलाएं, औरतें, बच्चे सब हम बाहर आ जाते हैं और मतलब दहशत का माहौल बना हुआ है। और गवर्नमेंट को ही मतलब खाली फ़ोन लगाते हैं, पुलिस आ जाती है, बोले आपको कोई ऐसे डरने की ज़रूरत नहीं है, कोई यहाँ अभी व्यवस्था कुछ हो नहीं रही हमारी। तो किस कारण हो रहे होंगे धमाके? यहाँ पर ये पानी भर रहा है और ये पहले भी मतलब इसका भूकंप का मतलब पट्टी बता रहे थे पहले भी यहाँ पे, तो ये पानी भरने की वजह से सब ये खेल हो रहा है। नहीं, कितनी दूर तक आवाज़ जाती होगी इसकी आवाज़ तो 6-7 किलोमीटर तक जा रही है। आसपास के गाँव से भी खबर आ रही है कि भैया यहाँ धमाके हो रहे हैं, कि क्या आपके इधर तो नहीं कुछ नुकसान हुआ? अभी हम देखते भी हैं, बाकी कुछ ऐसा मालूम तो नहीं पड़ रहा है पानी के कारण। वो क्या कारण था, कैसे क्या? ये कारण तो कुछ बता नहीं सकते। ये जो पानी भरा रहा है इससे ही हो रहा है, क्योंकि परसों रात में 11 बजे स्फोट जैसा एकदम धमाका हुआ, सब गांव वाले बाहर आ गए। और आज सुबह कल भी हुआ था, कल 2-2:30 बजे हुआ, आज 3 बजे हुआ, फिर 5 बजे एकदम स्फोट जैसा धमाका हुआ। इसमें किसी का कोई नुकसान तो नहीं हुआ। शासन तरफ से कोई आया नहीं। फ़ोन भी लगाया था मनावर थाने पे, कोई आया नहीं। आज एसडीएम साहब आए थे, सिर पर देख के चले गए। गांव में जो पिछले कुछ दिनों से धमाके आ रहे हैं, ये गांव सरदार सरोवर के डूब क्षेत्र का गांव है। इस गांव के डूब और कितने परिवार या खेती प्रभावित होगी, इसके साथ तो बहुत खिलवाड़ हो चुकी है। लेकिन अब जो खिलवाड़ सामने आ रही है वो प्रकृति के साथ की खिलवाड़ है। सरदार सरोवर ही नहीं, नर्मदा के सभी बड़े बड़े जो जलाशय है, वो नर्मदा सोन लिनामेंट जो भूकंप प्रवण क्षेत्र होता है उस पर बैठे हैं। यहाँ केवल बस किसी भी कीमत पर लोगों को डुबाकर, मारकर, पिटवाकर, मंदिरें छोड़कर, पेड़ मवेशी सबका विनाश करते हुए और खेती भी अति उपजाऊ बर्बाद करते हुए जो पानी भरने की हठधर्मिता दिखा रही है, उसके सामने वो सर्टिफिकेट ही दे देंगे कि आज के रोज कोई खतरा नहीं है। लेकिन जब खतरा उत्तराखंड का लोगों ने भुगता, तब जाकर सभी परियोजनाओं की सच्चाई सामने आकर सुप्रीम कोर्ट ने सभी उत्तराखंड के बांधों को रोक दिया। 18 जुलाई को सूरत में जो भूकंप हुआ उसका भी केंद्र सरदार सरोवर था, और सौराष्ट्र में जो भूकंप हुआ 4.7 रिक्टर स्केल का, 3 के आगे खतरा माना जाता है, उसका भी सरदार सरोवर था। तो सरदार सरोवर और ये नर्मदा सोन लिनामेंट, इसमें इतने आज जल भंडार एक साथ भर गए, इसकी बात सोचनी चाहिए गंभीरता से। और सरदार सरोवर ही नहीं, वहाँ रणजीत तालाब है, साकड़ तालाब है, गोई है, यहाँ महेश्वर है, ये सब जो भर रहे बांध, यहाँ कुंडा नदी भरी हुई है, ये सबका जो असर है धरती सहन नहीं कर सकती और इंसान भी सहन नहीं कर सकता। चूँकि ये परसों नाइट से हुई है, ग्रामीणों का कहना है कि लगभग दो बार हो रही है।
मतलब परसों 2 बार हुई थी, आज नाइट में भी 2 बार हुई हैं। मैंने तत्काल कल ही कलेक्टर महोदय और एडीएम साहब को मैंने प्रतिवेदन भेज दिया है और वहाँ से निर्देशित हुआ है कि उनका जो जांच करता अधिकारी हैं उनको शीघ्र यहाँ भेज रहे हैं। सर, लोगों में एक तरह से पानी का माहौल चल रहा है और एक तरफ ये धमाके हो रहे हैं, तो लोगों के बीच में दहशत का माहौल है इसमें। हम तो सिर्फ जनताओं से अभी अपील कर रहे हैं कि अभी इसमें बिल्कुल भी घबराएं नहीं जब तक हमारा ये स्थिति स्पष्ट ना हो, क्योंकि कई चीज़ें हैं जो कि पहले बार पानी अगर पूरा भरता है उसमें भी कुछ आधार होता है कि पानी जहाँ घुस रहा हो वहाँ उसके कारण भी आवाज़ आती है। देखना है कि अब वो जांच में क्या होता है।